एक शांत और सुंदर गांव में, जो एक घने और रहस्यमय जंगल के किनारे बसा था, रहता था एक छोटा कुत्ता मिक्को, अपने प्यार करने वाले कुत्ते माता पिता के साथ। मिक्को बहुत जिज्ञासु था, हर चीज को सूंघता, तितलियों के पीछे दौड़ता और हर किसी से सवाल पूछता रहता। लेकिन उसे सबसे ज्यादा आकर्षित करता था वो अंधेरा जंगल। उसके माता पिता अक्सर चेतावनी देते, उसके पास मत जाना, वहां खतरनाक जानवर रहते हैं। पर जिज्ञासा को रोका नहीं जा सकता। अक्सर जब कोई नहीं देखता, मिक्को चुपके से जंगल की तरफ निकल जाता। एक दिन वह जंगल में बहुत दूर चला गया। वहीं उसकी मुलाकात हुई एक छोटे से भेड़िए से, जिसके शरीर पर काले और सफेद फर थे और आंखों में तेज चमक। शुरुआत में वे सतर्क रहे, लेकिन फिर खेलने लगे। पेड़ों के बीच दौड़ लगाई, लकड़ियों पर छलांग मारी। मिक्को और लूपो अब सबसे अच्छे दोस्त बन चुके थे। हर दिन मिक्को चुपके से जंगल में जाता और लूपो से मिलता। वो साथ रास्ते खोजते, खाना बांटते और चांदनी रात में मिलकर हुआंकते। एक दिन जब वे और गहराई में खेलने गए, तभी उन पर जंगली जानवर का झुंड टूट पड़ा। लूपो ने बिना डरे मिक्को को ढाल की तरह बचाया। मिक्को ने भी लड़ने की कोशिश की, लेकिन एक जानवर ने उसके दाहिने पैर पर गहरी चोट दे दी। लूपो ने जानवर को भगा दिया, लेकिन मिक्को घायल हो चुका था। मिक्को जंगल फिर कभी नहीं गया। उसके माता पिता ने उसकी देखभाल की। धीरे धीरे उसका जख्म भर गया और जंगल बस एक याद बनकर रह गया। वक्त बीतता गया, मौसम बदले, मिक्को बड़ा और समझदार हो गया, बट कहीं ना कहीं उसका मन लूपो को याद करता रहा। एक दिन मिक्को फिर उसी रास्ते से गुजरा जो कभी उसे जंगल की ओर ले जाता था। तभी उसकी नजर एक बड़े भेड़िए पर पड़ी। सिल्वर फर, तेज आंखें। भेड़िया गुर्राया और मिक्को ने भी जवाब दिया। वे एक दूसरे को घूरने लगे, जैसे कोई लड़ाई होने वाली हो। तभी भेड़िए की नजर मिक्को के दाहिने पैर के निशान पर पड़ी। उसकी आंखों में एक चमक आ गई, जैसे कोई पुरानी याद लौट आई हो। मिक्को भी रुका। दोनों की आंखों में कुछ जाना पहचाना सा था, और फिर वे एक दूसरे से लिपट गए। वे खेलते रहे, कूदते, हुआंकते। जंगल उनकी खुशी से गूंज उठा। अब मिक्को को छिपने की जरूरत नहीं थी। वो और लूपो रोज साथ जंगल में घूमते। दो पुराने दोस्तों की फिर से जुड़ चुकी कहानी।